नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो कासनी कफ सिरप का रिव्यू। कासनी कफ सिरप कंप्लीट आयुर्वेदिक है। ये जानी मानी कफ सिरप है। ये फेमस है क्योंकि ये नॉन सेडेटिंग फार्मूला है, इससे नींद नहीं आती है। कासनी कफ सिरप सभी प्रकार के खांसी, नजला, जुकाम, गले की खराश, बंद नाक इत्यादि में प्रभावी दवा है। ये सभी प्रकार के कफ से तुरंत आराम देती है। ये महर्षि आयुर्वेदा का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये कासनी सिर्फ 100 ml की बोतल में आती है। फूटने की कोई रिस्क नहीं, इजी टू हैंडल और इजी टू ट्रैवल है। दोस्तों, ये बहुत सस्ती है, कीमत है सिर्फ 71 रुपीज। देखते हैं कासनी कफ सिरप का कंपोजिशन। दोस्तों, इसमें है काकड़ा श्रृंगी, शुंठी, नागर मुस्तक, यष्टि मधु, तुलसी, वासापत्र, तालिसपत्र, दालचीनी, अपमार्ग, कायफल, छोटी पिपली, छोटी कंटकरी, सोमलता, शुद्ध सुहागा, पेपरमिंट, कपूर, शक्कर और शुद्ध जल। दोस्तों, ये जड़ी बूटियों से बनी औषधि है। कासनी बच्चों और लेडीज के लिए बहुत फायदेमंद है। दोस्तों, ये सेफ है, असरदार है। कफ एनी सीजन में हो, एनी रीजन से हो, ये काम जरूर करेगा। ये थिक म्यूकोस को पतला करता है और बाहर निकालता है। सांस लेने की तकलीफ दूर करता है। खांसी तथा जुकाम, बंद नाक, गले में खराश आदि में लाभकारी है। इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। दोस्तों, इसकी मात्रा है 5 या 10 ml दिन में से 2 या 3 बार, आयु के हिसाब से। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।